सिंधे की छावनी में नदी गेट रोड पर और अपनी बुलेट इलेक्ट्रा का रिस्टोर्ड हो रहा है। यहाँ पर गोटू बाबा की दुकान है, बहुत अच्छा कार्य करते हैं। ये अपनी बाइक को खोल रहे हैं अभी। ये देखो, रॉयल बुलेट सर्विस सेंटर के नाम से है, नदी गेट रोड, सिंधे की छावनी, ग्वालियर में। ये अपनी बुलेट इलेक्ट्रा सिल्वर कलर 2012 मॉडल है और अब हम इसको न्यू तरीके से बनाएंगे सिल्वर कलर में। गोटू बाबा मिस्त्री, ग्वालियर।